So I would like to introduce the first comic taking the stage. Give a big round of applause for your first comedian, JT! अरे क्या बोल रही है हमने शुरू किया है यार सो एनी वे हाई गाइज माई नेम इज जयदेव एंड प्यार से मेरे दोस्त मुझे जेडी बुलाते हैं और वैसे प्यार से तो मुझे कोई नहीं बुलाता वैसे मुझे तो बुलाते भी नहीं ये शो भी वास्ता के थ्रू आया हूँ बट या आई वांट टू स्टार्ट ऑफ बाय टॉकिंग अबाउट समथिंग जो मैं हम लोग सब बचपन से सुनते आ रहे हैं और आई थिंक हम लोग सब ने सेम स्टोरी सुनी है इज फेरी टेल्स एंड Fairy tales are fucked up, man. I mean, just think about it. कि बच्चे नादान होते तो उनको चुतिया बनाओ. कुछ भी चल रहा. Like they're so unrealistic. I'll give you an example. Like look at Rapunzel. सुरक्षित काले मेरे बाल वैस्मोल ने किया कमाल Rapunzel. Right? So the story goes कि एक बाप है जो नहीं चाहता कि उसकी बेटी घर से बाहर निकले. तो उसपे एक श्राप लगा देता है. जिसकी वजह से उसके बाल हमेशा उगते रहते हैं. जिसकी वजह से she cannot leave. But she wants to explore the world. And then a prince comes along, rescues her, and they live happily ever after. क्या प्रॉब्लम कभी कोई उसके बारे में सोचता नहीं जस्ट थिंक अबाउट इट उसके इतने लंबे बाल है हेयर प्रोडक्ट्स आर एक्सपेंसिव मैन जस्ट थिंक अबाउट द अमाउंट शी इज स्पेंडिंग एवरी मंथ ऑन हेयर प्रोडक्ट्स मतलब कर्जे में डूबी है शैम्पू के खर्चे पर वो सब फेरी टेल में तो दिखाते नहीं है एंड ओके सो One thing that is not talked about, but I was giving it a thought, is nobody is talking about this area. I mean, उसके बाल तो इतने लंबे हो रहे हैं. I'm guessing there's a lot of bush down there. And just think about it. She is getting no action at all. वो fairy tale में नहीं दिखाते. But those are the real problems. I mean, the only believable part about Rapunzel is एक बाप अपनी बेटी को घर से ना जाने के लिए किस length तक जा सकता. Just think about it. That's the only believable part. Like, I'll take another example. Like, look at the most famous one, Cinderella. Now, Cinderella ki story aise hai ki there's this poor little girl and she wants to go to a party. She gets a visit from a fairy godmother, jo usko party ke liye acche-acche kapde mein dress up karti hai. She goes to the party, but 12 baje se pehle wapas aana hai. Baate ho uski glass ki slipper gir jati hai. Next day, wo prince jata hai har ek ghar mein aur dhoondta hai. Finally, usko ladki mil jati hai jiska shoe size fit hota hai. And they live. Happily ever after. That's chutiya part. Just think about it. Ke happily ever after to nahi hai. I mean, imagine if Cinderella turned out to be a bitch. You know, like wo kabhi kisi ne socha nahi. Matlab imagine karo ke like the prince wakes up and realizes ke oh shit she's a bitch. Maybe I should not have started this case just on shoe size. You know, and at the same time the girl is thinking maybe I should have taken size into consideration. You know, matlab usko size ke bare mein sochna chahiye. So anyway, so fairy tales are fucked up, man. So I'll tell a little about myself. So मैं यहाँ पे 2017 में आया था. I came here 4 years back, and so it's been a good 4 years, and Muscat has been good to me. So can you give a round of applause for Muscat? So मैं 4 साल पहले आया था एंड इट्स बिन गुड एंड मेरे दोस्त भी आज मुझे फोन करके जब हाल चाल पूछते हैं तो देर लाइक भाई कैसा है तू कैसा है दुबई एंड आई एम लाइक दुबई तो सही होगा मैं तो मस्कट में हूँ तो जब मैं यहाँ पे आ रहा था 4 साल पहले तो आई वॉज वेरी नर्वस यू नो मेरी फटी हुई थी कि नए देश में जा रहा हूँ अनजान देश में जा रहा हूँ अनजान लोग होंगे पता नहीं काम कैसा होगा पता नहीं लोग कैसे होंगे फिर जब मैं यहाँ पे आया मैंने देखा यार यहाँ पे तो लोग इतने आलसी हैं ना तो कोई क्रिएटिविटी है मैं थोड़ा सा एफर्ट डालूंगा थोड़ी सी क्रिएटिविटी डाल दूंगा तो हो जाएगा देखो कैसे लाइक लुक एट हाउ द नेम ऑफ द शॉप्स मतलब कोई बर्फ बेच रहा है तो कोल्ड स्टोर ठीक है अगर अगर कोई चाय कॉफी बेच रहा है कॉफी शॉप अगर कोई बाल बाल काट रहा है बार्बर शॉप और अगर कोई ओमानी की दुकान है अभी टाइम पे नहीं खुलती बट So yeah, I work here. I work as an engineer. So I work for a construction company. So of course I have long hours, and as you can imagine, you know I have a long day. So early to bed, early to rise. I store my porn category wise. Like that's the life. So, but no, I work for a construction company, and you know it's a very very big company. They have a lot of money.
which translates to they pay me too less. And but no, it's been good. And the last couple of years have been tough. And recently, my company came out with a cost-cutting campaign. So they said that you know, guys, why don't you give us ideas for cutting costs? You know, and so they came up with a campaign where they said the best idea, जो सबसे best idea देगा, उसको 200 रियाल मिले. Guys, like सही है. तो मैं तो idea पे idea देता गया. ठीक है, पर कभी आया नहीं, तो मैंने भी छोड़ दिया. फिर मैंने देखा 2-3 महीने, 3-4 महीने हो गए. Suddenly मैंने देखा कि अभी वो उसका कैश प्राइस 200 से 100 हो गया. मैं बोला ये सही है भाई. ठीक है, मतलब कोई अखंड चूतिए ने जाके बताया कि क्यों ना कैश प्राइस में ही कॉस्ट सेविंग करते हैं. तो एनीवे, सो आई हैव 100 बॉक्स टू स्पेयर एंड बिकॉज़ ऑफ अखंड चूतिया मैं था. No, but so anyway, I won't crack a lot of my company jokes because I have my boss in the house and I don't intend to get fired. सर वैसे आपको आने की जरूरत नहीं थी, रिपोर्ट मैं कल भेज दूंगा. ठीक है, पर आपको आने की जरूरत नहीं. But no, so as I said that you know, I grew up in India and till I was about 22-23 मैं इंडिया में पला बड़ा था. And I grew up in a very typical Indian household. और typical Indian household की सबसे typical बात है typical Indian mom. Okay, so I'll tell you this story. So back when I was in college and so I was in an engineering college. And मैं घर वापस आया एंड मैंने अपना लैपटॉप खोला, यू नो, कैटेगरीज, जस्ट गोइंग थ्रू द कैटेगरीज, एंड सडनली आई गेट अ कॉल फ्रॉम माई मॉम. तो मैंने बोला यार क्या हो गया पता. एंड मैंने कॉल उठाया और उन्हें सीधा मेरे को एक सवाल पूछा और मेरी जो गांड फटी है. पूछती है, मैं जैसे एक बार पूछूंगी, सच सच बताना. ठीक है, मेरी जो फटी, मेरी बहुत गांड फटी. मतलब इमेजिन करो, और इसके बाद तो मेरे को सच बोलना ही था. मतलब कल को अगर मैं टेररिस्ट बन जाता हूँ, ठीक है, और अगर CIA मेरे को टॉर्चर करके वाटर बोर्डिंग करके, मैं कुछ नहीं बोलने वाला, सिर्फ मेरी माँ को लाके सामने खड़ा करके पूछ ले, एक बार पूछूंगी, सच सच बताना, मैं सब कुछ सच बोलूंगा, सब कुछ बोल दूंगा. तो और मेरी स्पेशली गांड फटी बिकॉज ये मेरा रेबेल फेज था कॉलेज में. तो आई हैड जस्ट रिसेंटली पिक्ड अप स्मोकिंग. एंड जिन लोगों को पता नहीं है कि मैं सरदार हूँ, एंड सरदारों के घर में जो सिगरेट पीते हैं उनके लिए वो पाप से भी ऊपर, मतलब शी वुड हैव डिसओन्ड मी इमीडिएटली. तो मेरी तो गांड फटी. मैंने बोला शिट, माँ को पता चल गया, शिट शिट. मैं तो अभी तक सोच भी जाता कि हाँ, मेरे को तो राहुल ने ट्रिक किया, मेरे को तो कुछ पता नहीं, वो तो मैं एक बार ट्राई कर रहा था. वो सब कैलकुलेशन मेरे दिमाग में ऑलरेडी चालू थी. फिर मुझे बोलती है, तो उन्होंने बोला एक बार पूछूंगी, सच सच बताना. मैंने बोला हाँ माँ, क्या हुआ, तेरा कोई अफेयर चल रहा है क्या? एंड आई वाज लाइक, फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज दिस वर्ड अफेयर? ठीक है, मतलब बोल दो, आई एम डेटिंग समबडी, आई एम सीइंग समबडी, क्या है अफेयर? लेकिन जस्ट टू मेक इट साउंड मोर स्कैंडलस, यू नो, बड़े बड़े 70s-80s वाला वर्ड है कि तेरा कोई अफेयर तो नहीं चल रहा. तो मैंने बोला कि नहीं माँ, मेरा कोई अफेयर नहीं चल रहा. शी इज लाइक, मैं अभी ज्योतिष के पास जाके आई हूँ. And I was like, so Jyotish, for anybody who doesn't know, is an astrologer. So she's like, मैं अभी ज्योतिष के पास जाके आई हूँ. And I couldn't make sense of it. मैंने पूछा, हाँ तो उसने बोला है तेरा अफेयर चल रहा है. And मैंने बोला सही है. मैंने बोला कि नहीं नहीं, ऐसा तो मेरा कुछ नहीं है. तो बोलती है कि नहीं, उसने बोला है तेरा कोई फॉरेनर के साथ अफेयर चल रहा है. मैंने बोला Mom, I wish. ठीक है, and if you're referring to the porn in my computer, then yeah, maybe. So she's like, नहीं नहीं नहीं, झूठ तो नहीं बोला ना, क्योंकि उसने ये भी बोला कि तेरा कोई सीक्रेट अफेयर चल रहा है. आई वाज लाइक मॉम, देखो इतना सीक्रेट हो गया, मुझे नहीं पता हूँ तो हो सकता है, बाकी तो कोई सीक्रेट अफेयर नहीं है. तो शी इज लाइक, बट उसने ये भी बोला कि तुम्हारा भी एक रफ पैच चल रहा है, बट डोंट वरी, थिंग्स आर गोना बी फाइन. वेल, टू बी ऑनेस्ट, देयर वाज अ रफ पैच ऑन माय हैंड, बट like a typical Indian mom. And so I also want to talk about something that I went through recently. So I recently went through a heartbreak. Aww. Yeah. I wanted the girls to do it, man. Thanks. So I recently went through a heartbreak, and so what I want to talk about is how different people deal with heartbreaks, right? So I've gotten my heart broken a lot of times, and you guys are thinking ke ha, like, you know, JD, tu to itna James Bond hai, tera kaun dil todega. बट मेरे को भी वही सरप्राइज लगा. बट या आई गॉट माई हार्ट ब्रोकन अ लॉट ऑफ टाइम्स. एंड सो द फर्स्ट टाइम दैट आई गॉट माई हार्ट रियली ब्रोकन, सो आई चेंज माई लुक, यू नो, सो आई डिड समथिंग फॉर माई सेल्फ दैट मेड मी फील गुड अबाउट माई सेल्फ. सो आई चेंज माई लुक, आई स्टार्टेड वेयरिंग अ कैप. एंड द सेकंड टाइम आई गॉट माई हार्ट ब्रोकन, आई गॉट अ टैटू डन, विच वेरी मच लाइक अ हार्ट ब्रेक, वॉज लाइक पेनफुल एंड कॉस्टली.
And but yeah, so but this time when I got my heart broken recently, I did something really, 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 really stupid. I tried my hand at stand-up comedy. Thank you. That's my talk.